हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं न्यू बॉर्न बेबी है। फ्रेंड्स, इनका जन्म अभी हुआ है। फ्रेंड्स, ये जन्म के बाद थोड़ा इन्होंने किराई नहीं किया, थोड़ी साइनोसिस हो रही थी। फ्रेंड्स, इसके बाद ये किराई करने लगे थे। बेबी एक्टिव है फ्रेंड, ठीक है, बट इनको साइनोसिस होने लगी थी, ऑक्सीजन की कमी होने लगी थी, तो फिर इनको हमने ऑक्सीजन लगाई है। तो आप देख सकते हैं जो बेबी है इनको ऑक्सीजन लगी हुई है। ये न्यू बॉर्न बेबी है, अभी इनका बर्थ हुआ है। अभी इनको ड्रेस पहनाएंगे दोस्तों, फिर थोड़ी देर में आप देख सकते हैं। जो लोग मेरे चैनल में नए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इनको मैंने ऑक्सीजन लगाई है और ये थोड़ा ब्यूटीफुल है, क्यूट भी है। ये देख सकते हैं थोड़ा डिस्ट्रेस है इनको, इसलिए मैंने ऑक्सीजन इनको लगाई थी। फ्रेंड्स दोस्तों, इनका जो वेट है वो 2.8 kg है। इनका वेट 2.8 kg फ्रेंड। ये 8 मंथ में इनकी माँ का सजेरियन हुआ है। 8 मंथ की प्रेगनेंसी थी इनकी मदर को। एकदम क्यूट है, देख सकते हैं। मेल बेबी है। ये कैसे आई ओपनिंग कर रहे हैं फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं। ये लाइट से आंखें बंद कर रहे हैं। बाकी दोस्तों, इनको मैंने पेट साफ कर दिया, गैस्ट्रिक लवास भी इनका ठीक से कर दिया है। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये देख सकते हैं दोस्तों, कितने क्यूट लग रहे हैं ये। फ्रेंड देखिए, आई ओपनिंग कर रहे हैं ये। थोड़ी देर के लिए ऑक्सीजन लगानी पड़ेगी दोस्तों, फिर ऑक्सीजन हटा दूंगा इनको, फिर मदर के पास शिफ्ट कर दूंगा इनकी। ये ऑक्सीजन हटा भी रहे हैं अपनी हाथों से। थोड़ी सी सांस में प्रॉब्लम थी। कॉर्ड कैरी भी कर दिए फ्रेंड्स, क्रैम्प लगा दिया है ठीक से, देख सकते हैं आप। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।